बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातमुल अंबिया सलामुन अलैक। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात बबरकात पर। जहाँ जहाँ आप भाई मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, आपसे गुजारिश है कि आप भी दुरूद पाक पढ़ लें और इसकी ढेरों बरकतें समेटें। मेरा नाम है जी राहिल भट्ट और बट गोट फार्म के ऑफिशियल पेज पर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। अक्सर भाइयों के सवालात होते हैं कि हम बकरी फार्मिंग करना चाहते हैं तो हमें गाइड करें। तो मैंने सोचा कि इसके हवाले से एक वीडियो बनाई जाए और इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि जानवर बहुत ज़्यादा ज़ाया होते हैं, तो इसकी जो है ना वो रीज़न्स क्या होती हैं। तो इसकी वजूहात जो हैं वो मल्टीपल होती हैं जी। कुछ हमारी मैनेजमेंट के इश्यूज़ होते हैं और कुछ ज़ाहिर है कि बीमारियां भी हैं, और लाइफ स्टॉक का जो काम है इसमें थोड़ा बहुत ऊंच नीच तो लगा रहता है, लेकिन हम उसको मिनिमाइज़ यानी कम से कम कर सकते हैं वो मैनेज करके। अच्छा, सबसे पहले जो इशू आता है कि वैक्सीनेशन नहीं की जाती। वैक्सीन नहीं करेंगे तो पीपीआर की बीमारी आएगी और आपका 80% तक भी फॉर्म खाली कर सकती है, क्योंकि पीपीआर में जो डेथ रेशो है वो 80% तक होती है। तो वैक्सीन टाइमली करें पीपीआर की। इसके बाद ईटीवी की वैक्सीन ज़रूरी होती है, इंटेरोटॉक्सीमिया की। तो उसमें भी ये होता है कि सडन डेथ देखने में आती है। आप कहते हैं जानवर यार बिल्कुल सही बांधा था, कुछ भी नहीं था, हेल्दी था, लेकिन मरा हुआ हमें मिला। और इसके साथ साथ सीसीपीपी की वैक्सीन भी ज़रूरी होती है, जो नमूनिया के असरात आते हैं जानवरों में सर्दियों में। अब नमूनिया आया, साथ ही पीपीआर आ गई, तो जानवर ने फिर सर्वाइव नहीं करना। जब दोनों वैक्सीनें टाइम पे लगी होंगी तो इंशाल्लाह आप देखें कि सर्दियों में आपको बहुत ज़्यादा कम इश्यूज फेस करना पड़ेंगे। इवन जो अगर ये दोनों वैक्सीनें लगी हों तो नज़ला ज़ुकाम भी बहुत ही कम आपको जो है ना वो फेस करना पड़ता है। तो ये वैक्सीनेशन जो है ना लाजमी कराएं। फिर लास्ट वैक्सीन आ जाती है एफएमडी की, ठीक है, मुंह खुर की वैक्सीन। तो वो वैक्सीनेशन भी आप लाजमी करवाएं। जब आप ये 4 वैक्सीनें कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपके जानवर काफ़ी हद तक महफूज हो जाते हैं। इनका जो शेड्यूल है वो आप मिस ना करें। अच्छा, बहुत सारे भाई कहते हैं जी अब पीपीआर की वैक्सीन है, ये तो 100 जानवरों की पैकिंग मिलती है, तो हमारे पास तो जी 20 जानवर हैं, 10 जानवर हैं। मैं कहता हूँ आपके पास एक जानवर भी है ना, तो भी आप पीपीआर की वैक्सीन खरीदें और लगा दें, क्योंकि उसकी प्राइस क्या है, 100 जानवरों की वैक्सीन आपको मैक्सिमम 4000 रुपये की मिल जाती है। ठीक है, तो अब आपका जानवर बाज़-औक़ात आपने एक ही बकरी चाहे रखी है या बकरा रखा है, तो हो सकता है वो 60-70 हज़ार, 80 हज़ार, लाख रुपए की चीज़ आप ज़ाया कर देते हैं 4000 के पीछे। और फिर जब बीमार हों तो फिर 4000 नहीं, कई हज़ार हम दवाइयों पे लगा देते हैं। तो समझदारी इसी में है कि हम टाइमली जो है वो वैक्सीनेशन कर दें। फिर आगे चलते हैं कि जानवरों के रहने की जगह, वहाँ पे भी बहुत सारे मसाइल होते हैं। नंबर 1 के जानवरों की जो गीली जगह है ना, वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है नमूनिया होने में। वहीं से फिर कीड़े वगैरह भी बनते हैं और जानवर आपके ख़राब होते हैं, उनके पाँव ख़राब होते हैं। जो है ना, अक्सर भाई मैसेजेस कर रहे होते हैं ना कि जानवर टाँग उठा के खड़े होते हैं, तो वो यही रीज़न्स होती हैं कि वो जरासीम वगैरह उनको गीली जगह से लग जाते हैं। तो इनकी जो रात गुज़ारने की जगह है ना सर्दियों में, वो बिल्कुल खुश्क होनी चाहिए। उसका आप बंदोबस्त जो है ना वो सस्ते से सस्ता जो भी करना चाहें आप कर सकते हैं। आम फट्टे वगैरह आपको कबाड़ से भी मिल जाते हैं, नीचे ईंटें लगा लें, ऊपर फट्टों पे रख लें जानवर। जिस तरह मैनेज कर सकते हैं आप, उनको खुश्क जगह आपने लाज़मी प्रोवाइड करनी है। अच्छा, फिर बड़ी वजह होती है जानवरों के बीमार होने की, सांस की बीमारियां आने की, नज़ला ज़ुकाम आने की। ये जो है ना अमोनिया गैस, वो किससे बनती है? वो इनके अपने पेशाब से ही बनती है, और उसको वेंटिलेशन चाहिए होती है ऊंची जगह से। आपने रोशनदान लाजमी रखने हैं और क्रॉस रखने हैं, आमने सामने रखने हैं आप। और चाहे सर्दी हो, वेंटिलेशन आपने लाजमी देनी है, ठीक है। नीचे से देंगे तो जानवर बीमार होंगे। आपने ऊपर रोशनदान टाइप ना शेड के लाजमी रखने और क्रॉस में रखने हैं, यानी जो फ्रंट पे रोशनदान है बैक साइड पे भी उसके बिल्कुल सामने रोशनदान होना चाहिए। तो अमोनिया गैस जो है ये लाइट होती है, हल्की होती है, ऊपर उठेगी और शेड से बाहर निकल जाएगी। इसके साथ साथ आपने सफाई का जो इंतज़ाम है ना वो लाजमी रखना है, ठीक है। बहुत सारी जगहों पे देखने में आता है कि बहुत सारे दिन जो है ना सफाई नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह हम रोज़ाना की बेस पे सफाई करते हैं, उससे जो है वो जरासीम वगैरह काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। फिर सीज़न आने से पहले उसका बंदोबस्त करें, सर्दियाँ आने से पहले सर्दियों का बंदोबस्त करें खुराक का। गर्मियाँ आने से पहले जनाब गर्मियों के जो मसाइल आते हैं, अभी गर्मियाँ आने वाली हैं, ठीक है। अभी हम इंशाल्लाह एक दफ़ा आजकल में अपने फॉर्म पे स्प्रे कर देंगे, जिससे चीचड़ और जो दूसरे इस तरह के टिक्स वगैरह होते हैं वो मर जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। मार्च में हम दोबारा स्प्रे करेंगे, ठीक है। ख़्याल रखेंगे कि मक्खी, मच्छर और चीचड़ वगैरह ये कम से कम हमारे फार्म पे जो है ना वो आएँ।
उसकी रीज़न ये होती है कि मक्खी भी कैरियर होती है। बहुत सारी बीमारियाँ जो है ना वो मक्खियों के थ्रू भी आती हैं आपके फॉर्म पे। इसी तरह मच्छर भी कैरियर होता है, ठीक है? जिससे बहुत स्वेर किस्म की थलेरिया जैसी बीमारी भी आ जाती है आपके फॉर्म पे। तो आपने अब आने वाले सीज़न की तैयारी अभी से करनी है, ठीक है? यानी जो कीड़े आने वाले हैं ना, अभी से आपने स्प्रे वगैरह शुरू कर देने हैं, माहौल साफ़ रखें। माहौल साफ़ होगा तो मक्खियाँ वगैरह कम आएँगी आपके फॉर्म पे। अच्छा, फिर पानी का बहुत बड़ा रोल होता है। पानी आपने सर्दियों में जनाब 24 से 25 डिग्री टेम्परेचर लाज़मी मेंटेन करना है, ताकि कम से कम जो है ना जानवर की 3 लीटर की लाज़मी ज़रूरत होती है दिन की। वो पिएगा तो हेल्दी रहेगा, उसका जो डाइजेशन का यानी हाज़मे का निज़ाम है वो भी ठीक रहेगा। देखने में आता है सर्दियों में जानवर पानी को मुँह ही नहीं लगाते। उसकी रीज़न यही होती है कि हम ठंडा पानी प्रोवाइड करते हैं, जानवर पानी कम पीता है, उसको हाज़मे के मसाइल आते हैं और जानवर आपका बीमार रहने लगता है। तो उनको सर्दियों में आपने गर्म पानी पिलाना है और पानी भी हमेशा साफ़ और ताज़ा मुहैया रखें। ऐसा ना हो कि एक-एक हफ़्ता जानवर अगर कम पानी पी रहे हैं, वो उसी तरह पड़ा रहे और आप उसको तब्दील ना करें। पानी रोज़ाना की बुनियाद पर तब्दील करें और जानवरों को बैलेंस्ड डाइट दें, ठीक है? बैलेंस्ड डाइट से मुराद है कि उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और विटामिन्स, मिनरल्स सब कुछ होना चाहिए। बहुत सारे भाई कहते हैं जी ये आप नई-नई चीज़ें बताते हैं, पुराने ज़माने में तो ऐसा नहीं होता था। पुराने ज़माने में ऐसा क्यों नहीं होता था? क्योंकि चराई ज़बरदस्त अवेलेबल होती थी, हर किस्म की जड़ी-बूटियाँ। हम अपने इलाके की बात करें, चराई पे हम भी जानवर भेजते हैं, लेकिन अब क्या है उस तरह से जड़ी-बूटियाँ नहीं हैं, दरख्त नहीं हैं। अब कीकर की बात करें, कीकर की फलियों में 18% प्रोटीन है। अगर इस तरह की चीज़ जानवर को मिल जाए तो और क्या चाहिए? लेकिन मिले तो सही, अब अवेलेबल ही नहीं होते, बहुत कम रह गए हैं ऐसे दरख्त वगैरह। काट-काट के लोग नए उगाते नहीं हैं और कमी आती जा रही है दरख्तों में। इसलिए जानवर को फिर हमें घर पे जो है ना विटामिन्स और मिनरल्स जो हैं वो देने पड़ते हैं। आप 18% यकीन करें प्रोटीन तो कि बड़ी-बड़ी खुराक तैयार करें तो उसमें आके निकलती है, जिसमें मल्टीपल चीज़ें डालें, सोयाबीन मील डालें, दाने डालें हर किस्म के, फिर आके निकलती है और कीकर की फलियों में 18% प्रोटीन होती है। उस तरह की चराई अवेलेबल हो तो ज़रूर करवाएँ, ठीक है? तो ये कुछ चीज़ें इंशाल्लाह हम इस सीरीज़ को भी लेके चलेंगे और यूट्यूब पे इंशाल्लाह हम पूरी सीरीज़ इसकी अपने प्लेलिस्ट में डालेंगे। आप यूट्यूब चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें, तो इंशाल्लाह आपको वहाँ पे गोट फार्मिंग से रिलेटेड डिटेल वीडियोज़ मिलती रहेंगी। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 0370 522 3744। जो भाई हमसे व्हाट्सएप पे मशवरा लेना चाहें वो हमें राब्ता कर सकते हैं। आपसे गुज़ारिश है कि कॉल्स की बजाय व्हाट्सएप पे राब्ता किया करें। उसका फ़ायदा ये होता है कि कॉल पे डिटेल पूछने के बाद फिर व्हाट्सएप पर भी बतानी पड़ती है, क्योंकि आप फिर कहते हैं कि दवाई हमें याद नहीं रहती। उस तरह हमें भी सहूलत हो जाएगी, आपके पास रिकॉर्ड भी आ जाएगा कि यार दवाई हम जाके मेडिकल स्टोर पे बता के आसानी से ले सकते हैं। तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।